बिहार के भागलपुर में एक महिला को प्रेम प्रसंग करना भारी पड़ गया और बॉयफ्रेंड के साथ ही लोगों ने जब दबोच लिया तो तुरंत ही मौके पर ही शादी करवा दी। हालांकि महिला पहले से शादीशुदा है, 3 बच्चों की मां है, 30 साल उम्र है, लेकिन उसके बावजूद भी बिहार के भागलपुर में इस महिला की शादी करवा दी गई उसके ही बॉयफ्रेंड के साथ। जिसके बाद के हर कोई इस बात को लेकर हैरान है कि ये देखिए, जो महिला प्रेम प्रसंग करती है शादी के बाद भी उनके लिए सबक होना चाहिए। जी हाँ, 24 साल के शिव मंडल और 30 साल की 3 बच्चों की मां सीमा देवी की भीड़ ने शादी करा दी। बिहार के नवगछिया रेलवे स्टेशन पर यह एक अनोखी प्रेम कहानी का नाटकीय अंजाम हुआ, जिसके बाद सोशल मीडिया पर लोग चर्चा कर रहे हैं कि देखिए, दो दो प्रेम प्रसंग रखने के बाद ये हाल हो जाता है।